नमस्कार फ्रेंड, आप देख रहे हैं मनेश टेक्निकल चैनल। और फ्रेंड्स, ये है ब्लूटूथ हेडफोन। और प्रॉब्लम इसमें क्या है कि एक साइड चालू होता है, एक साइड आवाज़ आता है और एक साइड नहीं। तो इसमें फ्रेंड्स एक बार इसको खोलते हैं तभी पता चलेगा कि इसमें जो राइट साइड वाला है उसमें आवाज़ आता है और लेफ्ट साइड वाला में आवाज़ नहीं आता है। तो एक बार इसको हम अच्छे से खोल लेते हैं। तो वैसे ये इजीली खुल जाता है, अगर हाथों में बड़ा बड़ा नाखून है तो नाखून से भी खुल सकता है, नहीं तो इस तरह से खोल सकते हैं। ये निकल गया है, देख पा रहे होंगे। और इसका जो इसमें आवाज़ नहीं आता है, तो एक बार इसको हम डिसोल्डिंग करके देख लेते हैं, चेक करते हैं इसको। ये प्रॉपर तरीके से खुल गया है। और मल्टीमीटर को चेक करने के लिए इसको डायोड के मोड में या कंटिन्यूटी के मोड में कहते हैं, उसे सेट कर लेना है। और इसे हम चेक करेंगे। तो देख पा रहे हैं इसमें कुछ भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। देख पा रहे हैं दोनों वायर को जब टच कर रहे हैं तो कुछ भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। तो एक बार हम इस स्पीकर में भी खोल के देख लेते हैं, कहीं ये स्पीकर तो डैमेज नहीं है। ऐसा भी हो सकता है। इसके दोनों पॉइंट को चेक करेंगे। तो देख पा रहे हैं ये जो स्पीकर है वो सही है, और ये जो वायर है वो कहीं पे डैमेज है, बीच में ब्रेक है। तो हम करेंगे क्या फ्रेंड्स, इसको करते हैं सेट। तो फ्रेंड्स, इसमें होता क्या है कि जहाँ पे ज़्यादा मुड़ता है वहाँ पे तार जो है ना वो ब्रेक हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इसमें करना क्या है कि ये वाला जो लगा हुआ है, मतलब एक तरह से सेपरेट के लिए, जो कि तार इधर उधर ना जाए वायर, तो इसे एक बार निकाल लेते हैं। इसका वायर को हम करते हैं कट, और फिर से इसको छील लेते हैं। निकल गया है, और एक बार इसको छील लेते हैं, क्योंकि इसमें सोल्डिंग करने के लिए क्योंकि इसमें कवर चढ़ा हुआ रहता है तो छीलना जरूरी है इसको।
ब्लेड या जो भी नुकीला चीज़ है उससे आप छील सकते हैं, या तो फिर माचिस का तिल्ली जला के। अभी भी ठीक नहीं हुआ है, इसका मतलब और आगे काटना होगा। तो फ्रेंड्स फिर से इसको थोड़ा सा इसको काट लिए हैं लमसम हाफ इंची के बराबर, जहाँ पे मुड़ता है वो आसपास, और फिर से हम इसको चेक करेंगे। तो देख पा रहे हैं इस पे प्रॉपर तरीके से ये कंटिन्यूटी बता रहा है, यानी ये जो स्पीकर का वायर था वो ब्रेक था, तो ज़्यादा नहीं, हाफ इंची के बराबर 1 इंची लमसम होगा। तो इससे कोई दिक्कत नहीं है, इससे इतना सा में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो ज़्यादा बड़ा काटना नहीं है, और अगर काट लेते हैं तो फिर आपको दूसरा तार इसमें लगाना होगा, तो ये चीज़ का ख्याल रखना है। तो यहाँ पे अगर कैमरे में अगर नज़र आ रहा होगा, उन्हें से देख पा रहे होंगे, यहाँ लेफ्ट राइट दिया हुआ है, तो उसमें इसका कनेक्शन कर लेना है। तो ये अच्छी तरह से लग गया है, और एक बार इसको ऑन करते हैं। फिर से इसको ऑन करते हैं, तो देख पा रहे हैं ये प्रॉपर आवाज़ इसका आ रहा है। तो फ्रेंड्स लगाने से पहले एक बार इसका डस्ट को साफ कर लें, और पेट्रोल या जो भी थिनर वगैरह जो भी है उसे क्लीन कर लें, तो वो बेटर रहेगा, अच्छा रहेगा। और अब इसको सेट कर लेते हैं। फाइनली ये लग गया है, और एक बार फिर से इसको ऑन कर लेते हैं फ्रेंड्स। और ये वाला साइड का था। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना। धन्यवाद फ्रेंड्स।